क्या था दोस्तों आप लोगों का राजा बुलेट धनबाद में और एक छोटा सा न्यू ब्लॉग में। ये हमारे पास क्लासिक आई है 2012 की मॉडल। सबसे पहले मैं आपको इसकी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं दोस्तों, गाड़ी का काम जो है प्रॉपर आधा से ज़्यादा खुल चुका है। अभी क्लच वगैरह खुलेंगे, ऊपर का रॉकर कवर वगैरह हमने खोल के रख दिया है और ये सभी खुल। दोस्तों देख सकते हैं इंजन वगैरह वहाँ खुल करके रखा हुआ है। ठीक है, इंजन वगैरह वहाँ हमने रख दिया है। अब गाड़ी को पूरा फुल डिसमेंटल करेंगे, पूरा फुल खोलेंगे। दोस्तों देख सकते हैं गाड़ी प्रॉपर खुल चुकी है। अब हम इसको भेजेंगे पेंट में। देख सकते हैं चेसिस वगैरह। इसका सस्पेंशन बहुत ही जाम है। इसका जो